हम लोग ये एसी को चेक करने के लिए आए हैं। इसके अंदर शायद कैपेसिटर ख़राब दिख रहा है, तब देखेंगे अभी कितना एम्पेयर लेता है, उसके हिसाब से फिर कैपेसिटर की हालत देखे फिर इसको बनाएंगे। कंप्रेसर स्टार्ट नहीं हुआ, थोड़ी देर के लिए करंट आया था, 33 एम्पेयर तक जा रहा है, 32। चालू हो गया है। 6 एम्पेयर तक ले रहा है, ठंडा भी हो गया है, ये ओके है।